बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस टाइम दरिया रावी में ऊंचे दर्जे का सैलाब है और 2,20,000 क्यूसेक फुट पानी जो है उसका रेला इस टाइम दरिया रावी से गुजरा है। और दरिया रावी की जो मैक्सिमम कैपेसिटी है 2,30,000 से 2,50,000 क्यूसेक फुट इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है। तो नाज़रीन, रावी के जो नशीबी इलाके हैं उनमें रात को पानी जो है वो दाखिल हो चुका है और शदरा के जो नशीबी इलाके हैं जो कि दरिया रावी के बिल्कुल साथ हैं। इसके अलावा दरिया रावी के अंदर भी लोगों ने इंक्रोचमेंट, आप कह सकते हैं कि लोगों ने मकान बना लिए हैं, तो वो भी ज़ेर आब आ चुके हैं। और इसके अलावा मुल्तान रोड के नज़दीक जो है वो थीम पार्क हाउसिंग सोसाइटी है, प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी है, बर्गर टाउन है। इसके अलावा पार्क व्यू जो है ये भी जो दरिया रावी के बिल्कुल साथ है, वहाँ भी जो है पानी एंटर हो चुका है। और इस टाइम दरिया रावी के जो नशीबी इलाके हैं उनके अंदर फ्लड की सूरत हाल है। और असल में ये है कि ये जब भी दरिया रावी में पानी आता है तो ओवरफ्लोइंग की वजह से जब ज़्यादा पानी आता है तो जो साथ इसके साथ जो नशीबी इलाके हैं उन ज़ेर आब पहले भी आते रहे हैं, लेकिन पहले वहाँ हाउसिंग सोसाइटीज़ नहीं थी, आबादी नहीं थी, इसलिए पानी आसानी से जो है वो आगे चला जाता था। लेकिन इस टाइम जो है वो पानी जो है बहुत सी हाउसिंग सोसाइटीज़ के अंदर एंटर हो चुका है। और अगर मज़ीद पानी आता है तो जो दूसरी मुल्हिका सोसाइटीज़ हैं उनमें भी पानी जो है वो जा सकता है। तो इस टाइम दरिया रावी में ऊँचे दर्जे का सैलाब है और बहुत सी जो हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं वो इस टाइम ज़ेर आब हैं और वहाँ पानी खड़ा है और लोग जो है वहाँ से नकल मकानी कर रहे हैं। तो नाज़रीन, असल में ये दरिया आपको, जैसा कि आप जानते हैं, दरिया रावी ज़्यादा खुश्क रहता है तो लोगों ने इसके अंदर मकान बना लिए, इसके अंदर आबादियाँ बना ली, इसके बिल्कुल किनारों पे हाउसिंग सोसाइटीज़ बना ली और जिन्हें गवर्नमेंट ने अप्रूवल भी दी। हालांकि नशीबी इलाके के अंदर जो है वो बिल्कुल दरिया रावी के साथ अप्रूवल नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि पानी तो हमेशा जब ओवरफ्लो होता है तो इन इलाकों में आता है। तो बहुत सी हाउसिंग सोसाइटी जो कि रिंग रोड के साथ है, आबादी हैं, इसके अलावा शदरे के अंदर है और इसके अलावा मुल्तान रोड की जो सराउंडिंग्स में हाउसिंग सोसाइटीज़ है उनके अंदर जो है इस टाइम पानी एंटर हो चुका है और ये बड़ी ख़तरनाक अलार्मिंग सिचुएशन है। अगर मज़ीद पानी बढ़ता है तो ये और भी नुकसान कर सकता है। तो इस टाइम दरिया रावी में ऊंचे दर्जे का सैलाब है और उम्मीद की जा रही है कि वक्त के साथ साथ ये जो है पानी का फ़्लो कम होगा। अगर मज़ीद कम होता है तो फिर आप कह सकते हैं कि कोई इतना ख़तरे की बात नहीं है।